हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। तो दोस्तों देखिए, आज हमारे पास है ये बोट का एयर ड्रॉप्स जो कि है 125 मॉडल। तो इसको आज करने वाले हैं ठीक। तो इसमें क्या प्रॉब्लम आ चुकी है दोस्तों, वैसे देखिए इसका केस है ये भी ठीक है और इसके बड्स हैं ये भी सही तरह चल रहे हैं, चार्जिंग भी सही तरह होता है दोस्तों। तो इसमें प्रॉब्लम यही है कि जो इसके बड्स हैं इनमें बिल्कुल कम साउंड आ रही है दोस्तों। और जहाँ शोर नहीं होगा वहाँ पे तो सुनेगा दोस्तों, शोर में तो पता भी नहीं लगता है चल रहे हैं नहीं चल रहे हैं। तो इस प्रॉब्लम को हम आज दिखाएंगे कैसे ठीक कर सकते हैं दोस्तों। अगर आपके पास ऐसे बड्स हैं तो आप वीडियो देखना, तो आप कंप्लीट वीडियो देखोगे तो आपको पता लग जाएगा जो लो साउंड की प्रॉब्लम है कैसे ठीक हो सकती है। अगर आपके बड्स में भी अगर यही प्रॉब्लम हो कि उसमें बिल्कुल कम आवाज़ आ रही है, तो उस चीज़ को कैसे ठीक करना है दोस्तों, तो आपको बताते हैं दोस्तों, वीडियो देखते हैं। तो देखिए आगे करना क्या है, मैं देखिए जैसे कि ये बड्स है इसके अंदर आपको ये जाली दिख रही होगी इस पर्स के अंदर। तो इस जाली के अंदर प्रॉब्लम है जो भी है। तो देखिए आपको दिख रहा होगा इसमें काफ़ी सारे जैसे जिसके होल हैं ये काफ़ी सारे बंद हो चुके हैं। इसके अंदर धूल मिट्टी के कारण मैल चली जाती है या पानी वगैरह चला जाता है थोड़ा बहुत दोस्तों, तो मिट्टी इसमें जम जाती है जिसके कारण की साउंड सही तरह बाहर नहीं आ पाती। तो इसको आप बाहर से भी इसको ठीक कर सकते हैं। वैसे देखिए पहले भी खुला हुआ है तो इसको हम खोल के ठीक करेंगे। तो वैसे आपको दोनों तरीके बताऊंगा कि बिना खोले इसको कैसे ठीक करना है और खोल के कैसे ठीक करना है। तो पहले आपको खोल के दिखाता हूँ दोस्तों इसको। तो यहाँ पे देखिए इस तरह इसके ज्वाइंट पे सर्जिकल रखना है और इसको दबाते चले जाना है और चारों तरफ घुमाना है। तो इससे क्या होगा, इसका ज्वाइंट है यहाँ से ये अलग होना स्टार्ट हो जाएगा। तो देखिए ये अलग हो चुका है इस तरह। तो अलग करने के बाद आपको कर दिखेगा क्या, एक बैटरी दिखेगी, एक स्पीकर है। तो हम यहाँ से स्पीकर है जो स्पीकर को अलग करना है यहाँ से बिल्कुल। तो इसको स्पीकर के यहाँ से के तारे अलग करके इसको बाहर निकाल लेंगे दोस्तों। तो स्पीकर को बाहर कैसे निकाल सकते हैं, देखिए यहाँ से सर्जिकल वेट डाल लेंगे तो इसको निकाल सकते हैं। अगर ऐसे ना निकले तो इस पर हल्की हल्की हीट कर लेना दोस्तों। तो यहाँ से हमने देखिए तारे रिमूव कर लिए और इस पर हीट कर लिए। हीट करने से क्या होगा, जो इसके नीचे गम लगी होगी वो नरम हो जाएगी और फिर ये स्पीकर है बिल्कुल आराम से आ जाएगा। तो ब्लेड एकदम ज़्यादा अंदर की तरफ नहीं दबाना है दोस्तों, उससे क्या होगा कि ये स्पीकर पे लग जाएगा तो स्पीकर ख़राब हो सकता है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो देखिए स्पीकर हमने बिल्कुल आराम से बाहर निकाल लिया यहाँ से। तो इस तरह आप स्पीकर को निकाल ले बाहर। तो इसकी जाली है जो ये जाली थोड़ी बाहर की तरफ भी आ सकती है, जो आगे की तरफ सिल्वर कलर की लगी हुई है। तो इसको दोबारा फिर इसमें सेट कर देंगे। और ये ब्लैक कलर की देखिए यहाँ पे की जाली निकली है, तो इसको भी आपको साफ़ करना है कि इसमें भी काफ़ी सारा मैल चला जाता है जिससे कि ये आवाज़ इससे भी कम आती है। और इसकी जाली को देखिए इसको निकाल लेंगे बाहर। तो सारी प्रॉब्लम इस जाली के अंदर होती है, बाकी अंदर से भी क्या है कि धूल मिट्टी चली जाती है, उसका भी ध्यान रख लेते हैं दोस्तों। खोलने के बाद ये पता लग जाता है कि धूल मिट्टी गई है कि नहीं गई है, उसको साफ़ कर सकते हैं। तो अब हमें करना है कि इन जालियों को साफ़ करना है। तो इनको किस तरह साफ़ करेंगे दोस्तों, अगर इन पे हम ब्रश के साथ खाली साफ़ करते हैं तो ये साफ़ नहीं हो पाएगी, क्योंकि जो मैल जमा होगा, जो मिट्टी जमी होगी वो दोबारा इनके होल के अंदर चली जाएगी। तो मैं आपको थोड़ा दिखाता हूँ जाली को साफ़ करके बड़ा करके। और यहाँ पे देखिए सही तरह आपको दिखेगा भी अब। तो देखिए इसमें है दो जालियाँ दी गई हैं, एक तो है ये एल्यूमिनियम की मेटल की होती है दोस्तों, और एक है ये इसकी नायलॉन टाइप की दोस्तों, कपड़े टाइप की है। तो देखिए इसको उतार जब हमने देखिए इसके अंदर कितना सारा मैल है, तो ये जमा हो रहा था जब धूल मिट्टी कण हो जाते हैं, इकट्ठे हो जाते हैं दोस्तों। ये इसमें जाने के कारण क्या बीच में परत बन जाती है जिससे कि साउंड बिल्कुल कम आती है। तो इनमें तकरीबन जितने भी साउंड लो आती है जिनमें तकरीबन इस जाली की प्रॉब्लम होती है। जब आपका ये एयरबड्स 6 महीने या साल का हो जाएगा तो उसके कारण इसमें काफ़ी सारी मैल हो जाती है, फिर ये आवाज़ बिल्कुल कम होनी स्टार्ट हो जाती है धीरे धीरे। तो इसका आपको ध्यान रखना है कि आप टाइम पे इसको साफ़ करते रहे ताकि इस पर कहीं भी आगे धूल मिट्टी ना जमे हो ना मैल जमे। तो जैसे धीरे धीरे जमती चली जाएगी तो उससे क्या होगा, ये होल है इसके बंद हो जाएंगे, जो हवा बिल्कुल भी क्रॉस नहीं होगी, ना स्पीकर की आवाज़ आएगी। तो इसको अच्छी तरह हमने देखिए लिक्विड डाला, लिक्विड डालने से क्या है, इसके अंदर का मैल है वो गलना स्टार्ट हो जाता है। और ब्रश से फिर इसको अच्छी तरह रगड़ के साफ़ कर लेंगे और इसके अच्छे दबाएंगे, दबाने से क्या होगा इसके होल अंदर से खाली होते चले जाएंगे। तो अभी देखिए जाली आपको बिल्कुल साफ़ दिख रही होगी। तो मेरे हाथों के नीचे की जो लाइनें हैं ये भी इसके अंदर से बिल्कुल साफ़ दिख रही है, आपको दिख रहा होगा देखिए दोस्तों। तो ये जाली है इस तरह साफ़ हो चुकी है। तो ये दूसरी वाली जाली है, इसको भी ऐसे ही साफ़ कर लेंगे, इस पर भी लिक्विड डाल लेंगे और लिक्विड डाल के इसको ब्रश से अच्छी तरह साफ़ कर लेंगे। बाकी अगर आप चाहो तो एक ही जाली लगा सकते हैं, दोनों जाली लगाने की ज़रूरत नहीं है, दोनों लगानी है दोनों लगा लो, तो इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बस ये दोनों जाली लगने से क्या होगी, जो जितनी भी इसमें धूल मिट्टी आएगी वो अंदर की तरफ नहीं जा पाएगी, तो हल्का फुल्का जाता है दोस्तों। अगर एक जाली लगाएंगे थोड़ी ज़्यादा मिट्टी चली जा सकती है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, एक लगाने हैं तो एक भी लगा सकते हैं, दोनों लगाने हैं दोनों लगा सकते हैं। तो आवाज़ का ज़रूर फ़र्क पड़ेगा दोनों लगाने से और एक लगाने से। तो अब देखिए ये भी साफ़ हो चुकी है। तो इस तरह इन जालियों को हम साफ़ कर सकते हैं बिल्कुल आराम से। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी धूल मिट्टी इस पे जमा होनी स्टार्ट हो जाए तो इसको अच्छी तरह सूखा बुरश लेना दोस्तों, उस पर कोई भी केमिकल नहीं लगाना, उससे ही आप साफ़ करोगे तो बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। और जब बिल्कुल काफ़ी पुराना हो जाए, बिल्कुल मैल जमा हो जाए, तो इसको जाली को बाहर निकाल के इस तरह आप साफ़ कर सकते हैं जैसे मैंने आपको दिखाया है।
तो इस तरह देखिए इसको स्पीकर को हमने पूरे को निकाल दिया यहाँ से बाहर। और अब इसको करना क्या है, इसको किस तरह में फिट करना है, जो इसके अंदर आपको ये दिख रही होगी गम लगी हुई, इस गम को अच्छी तरह यहाँ से हटा देना है, बिल्कुल साफ़ कर लेना है। साफ़ करोगे तभी इसकी स्पीकर की फिटिंग आ पाएगी। तो अब दूसरे वाले को दिखाता हूँ इसको कैसे करना है आपको, ठीक। तो इसको बिना खोले दिखाऊंगा और दोस्तों, और खोल के भी करना है तो खोल के भी कर सकते हैं, बिना खोले इसको करना क्या है। तो ये जो कई बर्ड्स होते हैं इनकी जाली बाहर से ही निकल जाती है दोस्तों, और कई बर्ड्स होते हैं तो जाली उसके अंदर से अटैच होती है तो बाहर से निकल नहीं पाती है, वो खोल के निकालना पड़ता है। और वैसे निकालने की कोशिश करते हैं तो ख़राब हो जाती है। बाकी इस बर्ड्स में कोई दिक्कत नहीं है, जो ये बोट के आते हैं तकरीबन इनकी बाहर से ही जाली है निकल जाती है। तो देखिए इस तरह ये जाली निकल चुकी है। तो इसको भी सेम उसी प्रोसीजर से साफ़ कर लेंगे जैसे हमने उसको साफ़ किया था पहले वाली को। तो इसको भी देखिए 2 हिस्सों में होगी ये भी। तो इसको मैं दिखा भी देता हूँ आपको दोनों को मिला के, तो कितना फ़र्क होगा, जो हमने साफ़ किया है वो कितनी साफ़ दिख रही होगी, और ये जो है इसके अंदर दूसरे वाली में कितना मैल है, ये कितनी साफ़ है नहीं है, ये भी आपको पता लग जाएगा। दोनों एक साथ रखते हैं इनको और दिखाता हूँ आपको। और आपको वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को जरूर लाइक करें, और चैनल जिसने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा ले और ऑल पे क्लिक कर ले, ताकि आपको एक वीडियो की जानकारी मिलती रहे। तो क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लेके आता रहता हूँ जिससे आपका काफ़ी सारा बेनिफिट मिलता है दोस्तों, और आप चीज़ें घर पर भी ठीक कर सकते हैं बिल्कुल आराम से। तो अब देखिए इसमें देखिए जैसे कि अपने जाली उतारी है, इसमें भी काफ़ी सारी मैल गई हुई है, तो तभी इसमें साउंड कम आ रही है, क्योंकि एक में थोड़ी कम थी और एक में थोड़ी सी ज़्यादा थी। इस तरह था, एक में थोड़ा पता लग रहा था, एक में पता भी नहीं लग रहा था। तो अब जो हमने साफ़ किया ये देखिए कितनी साफ़, और दूसरे वाली में कुछ भी नहीं दिखेगा नीचे का। और दोनों लगा दे तो बिल्कुल भी नहीं दिखता दोस्तों। और इनको भी साफ़ करके फिट कर लेंगे जैसे हमने इनको निकाला था वैसे ही। तो फिट भी करके दिखा दूंगा आपको कैसे फिट करना है आपको, किस तरह इसको लगाना है इस जाली को, ताकि ये उसमें फिक्स हो जाए और निकले ना। क्योंकि अगर हम इनको सीधा ऐसे साफ़ करके ऐसे लगाएंगे तो ये निकल सकती है, तो आपको चिपकाना पड़ेगा इसको। तो वो भी तरीका दिखाएंगे। बाकी इस पर देखिए कितनी सारी मैल जमी हुई है, ये आपको साफ़ करना है जब भी आपका ये काम करेगा। तो इसको भी अच्छी तरह एक बार साफ़ कर लेंगे, बिल्कुल क्लीन कर लेंगे, ताकि इसके अंदर से जितने होल हैं ये खाली हो चुके, और जितने होल खाली होंगे उतनी ज़्यादा साउंड अच्छी आएगी दोस्तों। तो इसको फटाफट हमने देखिए साफ़ कर लेंगे इनको दोनों को, और इसको लगाते हैं। अब लगा के दिखाते हैं आपको किस तरह आपको लगाना है। तो बिल्कुल, तो लगाना बिल्कुल आसान है, लगाने में कोई आपको सिर्फ थोड़ी सी बात का ध्यान रखना पड़ेगा। जो आप गम लगाने वाले हैं वो बिल्कुल कम मात्रा में लगानी है, ज़्यादा नहीं लगानी है। अगर ज़्यादा लगाओगे तो ये फिर जाली के अंदर घुस जाएगी वो, फिर वही सेम प्रॉब्लम हो जाएगी। तो बिल्कुल किनारियों पर लगानी है, वो आपको दिखाते हैं किस तरह लगानी है। बाकी हमारा बिल्कुल ठीक हो चुका है, तो फिट भी कर लेंगे दूसरे वाले को भी इस तरह। तो इसको चिपकाना क्या है कि आपको आगे से लेना है जो प्लास्टिक गम आती है ब्लैक कलर की दोस्तों, उस गम को ले सकते हैं आप। उस गम को किनारियों पे लगाएंगे बिल्कुल हल्का हल्का, जैसे जिस तरह हम फोल्डर लगाते हैं उसी तरह आपको लगाना है। उसको लगाने के बाद इसको अच्छी तरह फिट कर लेंगे। तो जब इसको ऊपर रखेंगे तो ऐसी तरह ये फिट हो जाएगा और बिल्कुल काम भी सही करेगा। बाकी हमारी वीडियो आपको कैसी लगी है कमेंट करके बताना, आपने कितना कुछ सीख लिया इस वीडियो से। तो अपने बर्ड्स में अगर आपके ये प्रॉब्लम आ जाए तो आप इसको ठीक कर सकते हैं। तो बाकी ये देखिए लगाने की इस तरह है इसमें। तो आपको लेनी है प्लास्टिक पेस्ट, ब्लैक कलर की ले लेनी है दोस्तों, क्योंकि ये ब्लैक ही बर्ड्स है तो इसमें बिल्कुल आराम से लग जाएगी। तो आपको ये हल्का सा यहाँ पे दिख रहा होगा जॉइंट में, तो यहाँ पे इस तरह आपको लगा देना है। तो ज़्यादा नहीं लगानी है, थोड़ी थोड़ी लगानी है, ताकि इसकी किनारियों में लग सके। और जो जाली है सिर्फ साइडों से चिपके और बीच में से जो खाली जगह रहे, तो वहाँ से हवा बिल्कुल क्रॉस होएगी और आवाज़ है बिल्कुल सही तरह साफ़ आएगी। तो इस जाली को इस तरह इस पर रख देंगे और इसको अच्छी तरह दबा लेंगे इसके अंदर तरफ, ताकि इसकी गम है जो कि इसकी साइडों में बिल्कुल सही तरह चिपक सके। और ये जाली यहाँ पे सूखने के बाद बिल्कुल मजबूत हो जाएगी और निकलेगी भी नहीं यहाँ से, क्योंकि गम हमने लगा दी है। तो अब मिलते हैं आपको कल को नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे, कोई ना कोई चीज़ आपको दिखाएंगे किस तरह आप उसको ठीक कर सकते हैं, कैसे खोलते हैं, कैसे ठीक करते हैं, हर एक चीज़ आपको दिखाते हैं दोस्तों। तो अब आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर कर दे दोस्तों, और कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, और नंबर भी ले सकते हैं, और कोरियर भी जरूर कर सकते हैं मेरे पास कहीं से भी आप। तो मिलते हैं कल को, बाय बाय।